आज धनतेरस है ना? हैप्पी हाँ मेरा सारा धन तेरा ही है। अच्छा मतलब हाँ आज धनतेरस है। सोना कितना चल रहा है? सोना वही क्या बात 5 से 6 घंटे, रात को 10 बजे से सुबह 5 बजे। मैं सोने के भाव की बात कर रही हूँ। सोने का भाव क्या है? अच्छा सोने का भाव शांत भाव, शांत भाव से सोना चाहिए। देती हूँ शांत भाव। सोना आज वो तो रोज ही नहीं